Assalamu alaikum, my name is Dr. Saqib Iqbal. Welcome to lecture number 21 of Software Construction. Today we're going to talk about software change, its evolution and its maintenance. Okay, so far what we have studied is that we have covered all the phases which are involved in software construction, and I've told you all the techniques and approaches which are used to make an effective software. So if you remember, we started with classes and objects, and I told you what they are, how they can be used. And then I also introduced to you the object-oriented programming paradigm. And then we discussed some features, some properties of object-oriented programming. And then we looked at design patterns as well, which are commonly used to make object-oriented systems. And after that, we discussed about the usability of interface design. And I told you how effective interfaces could be designed. And then we also discussed some interface features and characteristics which are important to make it more usable and to make it more effective. And after that, I told you about testing. Okay, before you deliver the software, you have to test it properly, in which we discuss in detail acceptance testing and unit testing. And now the software has been tested, now it has been delivered, because I did not discuss delivery part. Delivery part has got some features as well, but as far as the software construction is concerned, software testing is the main topic after it is developed. And after software testing, and once it has been delivered and it has been given to the customer, then another phase starts, which is as important as any other phases in the software construction. This phase is called software maintenance. Now, what is maintenance? Like, when you have delivered it to the customer, then there could be some changes in the software. Software always evolves. Okay, new changes come into the system, new changes are requested, and those changes you have to put into the system, and in that way that system, overall system, should not be affected and its performance should not be compromised. So what you do is that you adopt some techniques to do that. If you remember, you must have studied in your software engineering course that you have got six phases in software development lifecycle. And so first phase is analysis, and then design, and then coding, testing, maintenance. So all these phases, and the last phase was maintenance. Maintenance is as important. Okay, so once you have delivered the software, your job is not over. Your client or customer can ask you for more modifications, because the environment changes. For example, if you have made a software for some company, for some business, they might introduce something new in their business, and in the future they might ask you to put that new thing in the software. Similarly, if the environment change, political system changes, or some new technologies come in the market, so your client and customer can always request you to make changes in the software. And so you have to be prepared for that, and you have to implement those changes. And there is another part, that is the change, but evolution, because everything evolves. So software, when you have delivered it to the customer, also evolves. Evolves mean that it wants to be upgraded. आपने देखा होगा कि आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं विंडोज़ का, या आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, तो वो बार बार एक नोटिफिकेशन आता है आपके सामने कि इसका नया अपडेट अवेलेबल है, या इसे अपग्रेड करें, ठीक है, नया वर्जन आ गया, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें क्या होती हैं, ये है एवोल्यूशन। एवोल्यूशन मीन्स कि आप एक जगह पर रुकते नहीं हैं, बल्कि हालात के मुताबिक, इन्वायरमेंट के मुताबिक आप इवॉल्व होते हैं, आप अपने आप को चेंज करते हैं, ये होती है एवोल्यूशन। इसी तरह सॉफ्टवेयर जो होता है, उसके बनाने वाले जो होते हैं, वो इन्वायरमेंट के मुताबिक उसके अंदर नए फीचर्स डालते रहते हैं, उसे इम्प्रूव करते रहते हैं, तभी वो आपके सामने वो मैसेज आता है कि इसे अपग्रेड
करें या इसको अपग्रेड करने की जरूरत है, ठीक है ना। इसको कहा जाता है सॉफ्टवेयर इवोल्यूशन। इट इज इम्पॉसिबल टू रिड्यूस सिस्टम ऑफ एनी साइज विच डू नॉट नीड टू बी चेंज। वंस सॉफ्टवेयर इज पुट इन टू यूज, न्यू रिक्वायरमेंट्स एमर्ज एंड एग्जिस्टिंग रिक्वायरमेंट्स चेंजेस एज द बिजनेस रनिंग दैट सॉफ्टवेयर चेंजेस। जिस तरह मैंने अभी आपको एक शॉप की मिसाल दी, बिजनेस की मिसाल दी, तो बिजनेस तो चेंज होते रहते हैं। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एक ही बिजनेस है और वो कई साल हर साल तक सेम चलता रहा, ठीक है। उसके अंदर वो कोई ना कोई चेंजेस ज़रूर करेंगे। अगर सिंपल सेल एंड परचेज का बिजनेस है तो उसके अंदर भी वो नए आइटम्स ऐड कर सकते हैं, ठीक है, नई चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो एक दफ़ा अगर सिस्टम बन जाता है और उसको डिलीवर हो जाता है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो अब टोटली आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म हो गई है और अब आप उसके साथ कोई चीज़ नहीं करेंगे। ऐसा कभी भी नहीं होता। आपको उन चेंजेस को इम्प्लीमेंट करना पड़ता है जो चेंजेस बिजनेस में आती हैं। जाहिर बात है वो बिजनेस में आएंगी तो जो सॉफ्टवेयर उस बिजनेस के साथ अटैच है उसमें भी लानी पड़ेंगी। पार्ट्स ऑफ द सॉफ्टवेयर मे हैव टू बी मॉडिफाइड टू करेक्ट एरर्स दैट आर फाउंड इन ऑपरेशन, इम्प्रूव इट्स परफॉर्मेंस और अदर नॉन फंक्शनल करेक्टरिस्टिक्स। तो चूँ चूँ ये देखें एरर्स भी आते हैं। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट कितनी बड़ी कंपनी है, ठीक है, और ये विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया। अब माइक्रोसॉफ्ट की इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद उसकी विंडोज़ में प्रॉब्लम आती है, और जब भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है कि आपका सिस्टम हैंग हो जाए, ठीक है, या शट डाउन हो जाए, तो आपने देखा होगा कि वो एक मैसेज आ जाता है कि योर पीसी रैन इनटू अ प्रॉब्लम एंड डू यू वांट टू सेंड द रिपोर्ट टू माइक्रोसॉफ्ट। तो वो जो चीज़ होती है वो इसलिए है कि एरर्स आते हैं। एरर्स सॉफ्टवेयर माइक्रोसॉफ्ट के सॉफ्टवेयर में भी आते हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज के सॉफ्टवेयर में भी आते हैं, जहाँ पर सैकड़ों लोग काम कर रहे हैं और एक सॉफ्टवेयर को बना रहे हैं, इवन उस चीज़ में भी एरर्स आते हैं। एज एरर्स आर इनएविटेबल, तो उन एरर्स को मॉडिफाई करना और उन एरर्स को रिफ्लेक्ट करना आप सॉफ्टवेयर में, ये भी सॉफ्टवेयर एवोल्यूशन का एक पार्ट है और ये भी करना पड़ता है, ठीक है। अब ये बेसिकली क्या हुआ, चेंज और एरर्स, इसकी वजह से इवॉल्व हो रहा है। ऑल ऑफ इट्स मीन्स दैट आफ्टर डिलीवरी सॉफ्टवेयर सिस्टम ऑलवेज इवॉल्व इन रिस्पॉन्स टू डैमेज और डिमांड फॉर चेंज। अब डिमांड फॉर चेंज या तो क्लाइंट की तरफ से आ सकती है या एरर्स जो होते हैं, तो डिमांड फॉर चेंज ऑलवेज होती है सॉफ्टवेयर में, इसको सॉफ्टवेयर एवोल्यूशन कहा जाता है। अच्छा जी, अब सॉफ्टवेयर चेंज क्या चीज़ है? सॉफ्टवेयर चेंज इज इनएविटेबल। न्यू रिक्वायरमेंट्स एमर्ज व्हेन द सॉफ्टवेयर इज यूज्ड। ओके, द बिजनेस एनवायरनमेंट चेंजेस। बिजनेस एनवायरनमेंट चेंजेस का मतलब ये है, मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दूँ कि आपने देखा होगा आजकल की जितनी भी वेबसाइट्स हैं उनके साथ ऑप्शन दी होती है कि आप फेसबुक के साथ कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। आप अपने अकाउंट को उन वेबसाइट्स के अकाउंट को आप फेसबुक के अकाउंट के साथ कनेक्ट करवा सकते हैं। सिमिलरली सोशल मीडिया का दौर है, ट्विटर के साथ भी लिखा होता है, लिंक्डइन के साथ लिखा होता है, ठीक है, कुछ और सोशल नेटवर्क वेबसाइट्स हैं, यूट्यूब के साथ है। तो ये जो अब देखें ये क्या हुआ है, ये एनवायरनमेंट चेंज हुई है, क्योंकि लोग अब स्विच कर गए हैं, लोग इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कर दिया सोशल मीडिया का। तो फिर बिजनेस जिनका चल रहा है, जिनकी वेबसाइट्स है, वो चाहते हैं कि उनकी वेबसाइट्स कनेक्टेड रहें सोशल मीडिया के साथ, ठीक है। अब अगर ये पार्ट पहले से इम्प्लीमेंटेड नहीं है, वैसे तो ये बहुत ही छोटा सा पार्ट होता है, ठीक है, अगर आप कनेक्ट करना चाहें फेसबुक के साथ, लेकिन अगर ये पार्ट कनेक्टेड नहीं है तो ये पार्ट इसको वो कहेंगे आपको क्लाइंट्स के, इसको भी कनेक्ट करें सोशल मीडिया के साथ। अब ये क्यों आया, इन्वायरमेंट चेंजेस, क्योंकि उसके जो यूज़र्स हैं उनकी पसंद में अब सोशल मीडिया एक बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अब आपको अपने बिजनेस को सोशल मीडिया के साथ कनेक्ट करवाना लाजमी है, अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स को अट्रैक्ट कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स को परमानेंट विजिटर बना सकें अपनी वेबसाइट का, ठीक है। सिमिलरली एरर्स मस्ट बी रिपेयर्ड, ये तो बात हम पहले कर चुके हैं। ये वो चीज़ें हैं जो कि सॉफ्टवेयर चेंज को उसके पीछे रीजंस बनती हैं, ठीक है। न्यू इक्विपमेंट्स मस्ट बी अकोमोडेटेड,
अब न्यू इक्विपमेंट से मतलब यही है कि आप कोई नई चीज़ ऐड करना चाहते हैं अपने सॉफ्टवेयर के साथ, ठीक है, कोई नई डिवाइस ऐड करना चाहते हैं, ठीक है, कि फॉर एग्जांपल ऑटोमेटिकली वो रिपोर्ट्स जनरेट करे, रिपोर्ट्स प्रिंट करे। मे बी रिपोर्ट्स का पोर्शन इतना ज़्यादा नहीं था आपके सॉफ्टवेयर में पहले, लेकिन अब क्लाइंट चाहता है कि ये वाला पोर्शन जो हो वो मेजर पार्ट हो। तो इस तरह की चीज़ आ सकती है। द परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी मे हैव टू बी इम्प्रूव्ड। अच्छा, अब परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी तो हमेशा ज़रूरत पड़ती है कि आपका सॉफ्टवेयर जो है वो बेहतर से बेहतर परफॉर्म करे, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है कि अब नए ग्राफिक्स आ गए हैं, नए ग्राफिक कार्ड आ गए हैं, ठीक है, आप ओल्ड टेक्नोलॉजी में बना हुआ था सिस्टम, पूरा सिस्टम ही वो चाहते हैं, क्लाइंट्स चाहते हैं कि किसी नई टेक्नोलॉजी में हो, ताकि उसका इंटरफेस जो वो बड़ा कलरफुल सा हो, फैंसी सा हो। ओल्ड टेक्नोलॉजी में इस तरह नहीं बनाया। तो अगर आपको याद हो कि मैंने आपको लैब्स में पढ़ाया है कि AWT अगर आप यूज़ करेंगे जावा के अंदर इंटरफेस बनाने के लिए, तो वो इतनी अट्रैक्टिव नहीं है, इतनी कलरफुल नहीं है। लेकिन अगर आप स्विंग यूज़ करेंगे तो स्विंग जो है उसके अंदर फैंसियर किस्म का इंटरफेस बना सकते हैं, ठीक है, मोर अट्रैक्टिव किस्म का इंटरफेस बना सकते हैं। अब आप देखें AWT में अगर जो चीज़ पहले बनी हुई है सॉफ्टवेयर, और अगर क्लाइंट को पता चलता है कि ये स्विंग के अंदर बेहतर आ सकते हैं, ये क्लाइंट किसी और अपने कंपेटिटर्स के वेबसाइट्स को देखता है और कंपेटिटर्स के सॉफ्टवेयर को देखता है, और वो कहता है कि मुझे इस तरह का चाहिए, तो आपको शायद सारी क्लासेस चेंज करनी पड़े, उसके अंदर स्विंग इंट्रोड्यूस करवानी पड़े और AWT को रिप्लेस करना पड़े। तो ये भी एक चेंज है, ठीक है। अ की प्रॉब्लम फॉर ऑर्गेनाइजेशंस इज इम्प्लीमेंटिंग एंड मैनेजिंग चेंज टू देयर लेगेसी सिस्टम्स। अब इधर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है कि ऑर्गेनाइजेशन में कि वो जो उनके लेगेसी सिस्टम्स चल रहे हैं उनको मेंटेन करना। लेगेसी सिस्टम कहा जाता है ऐसा सिस्टम जो ओल्ड टेक्नोलॉजी में बना हुआ हो, ठीक है, और ऐसी टेक्नोलॉजी में बना हुआ हो जो कि अब तकरीबन ऑब्सिलीट हो चुकी हो। अब ऐसी टेक्नोलॉजी में कुछ सिस्टम्स बने हुए हैं ओल्ड टेक्नोलॉजी में, इवन कमांड प्रॉम्प्ट में बने हुए हैं, क्योंकि मुझे इत्तेफाक हुआ है एक बैंक में काम करने का भी, तो मैं वहाँ जाके देखा तो उनका पूरा सॉफ्टवेयर जो था वो कमांड प्रॉम्प्ट में बना हुआ था। ठीक है, वो पावरफुल ऑपरेटिंग सिस्टम था, यूनिक्स था, लेकिन फिर भी यूनिक्स के अंदर, चूंकि यूनिक्स शुरू में कमांड प्रॉम्प्ट था, तो वो आज भी यूनिक्स यूज़ कर रहे हैं। यूनिक्स के थ्रू ही जनाब वो डेली का ऑपरेशन चलाते हैं। फिर इवन अगर वो डेली के ऑपरेशंस को रिकॉर्ड करना चाहते हैं अपनी किसी टेप पे, अच्छा टेप क्या भी अगर आप देखें, क्योंकि मे बी यूनिक्स सिर्फ उसी टेप को सपोर्ट करती है, वो जो पुरानी टेप्स होती थी आपने देखी होंगी, ठीक है, वो जो कैसेट्स होती थी पुरानी, ठीक है, वो उनकी रील होती थी टेप्स वाली, वो टेप्स वाली अभी तक स्टोरेज डिवाइसेस वो यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो टेप्स वाली स्टोरेज डिवाइसेस फ्लॉपी डिस्क में यूज़ होती थी। आपको तो आप तो भी बच्चे हैं, आपने तो जब भी कंप्यूटर यूज़ करना शुरू किया होगा आपने सीडीज़ देखी होंगी, लेकिन सीडीज़ से पहले, या आपने फ्लैश ड्राइव देखी होगी USB, इससे पहले एक फ्लॉपी डिस्क हुआ करती थी, जो कि एक बड़ी दर्दसर हुआ करती थी, क्योंकि वो बिल्कुल रिलायबल नहीं थी, ओल्ड टेक्नोलॉजी थी, ऑब्सलीट थी। तो उसके अंदर क्या होता था कि चलें आपको बताता चलूं कि हम जब अपना सॉफ्टवेयर बनाते थे, ठीक है, कोई प्रोजेक्ट बनाते थे, असाइनमेंट बनाते थे, और वो हमें प्रेजेंट करनी होती थी क्लास में, तो हम चार पांच फ्लॉपी डिस्क, ठीक है, उन चार पांच के अंदर सेव करते थे, क्योंकि हमें पता होता था, और वो हमेशा होता भी था कि उन चार पांच में से सिर्फ एक ही चलती थी, ठीक है, बाकी तीन हमेशा जवाब दे जाती थी, और वो बिल्कुल नई होती थी, हमने नई खरीदी, उसके अंदर डेटा सेव किया, वहाँ गए तो वो नहीं चली, ठीक है। अब ये ठीक, अब अगर अगर कोई सॉफ्टवेयर अभी तक फ्लॉपी डिस्क यूज़ कर रहा है, ठीक है, और वो उसके ऊपर डिस्क के ऊपर फ्लॉपी डिस्क के ऊपर सेव करता है, उसको भी आप लेगेसी सिस्टम कह सकते हैं। अब इस तरह का कमांड प्रॉम्प्ट सिस्टम अगर कोई यूज़ कर रहा है यूनिक्स का, आप इसको लेगेसी सिस्टम कह सकते हैं। लेगेसी सिस्टम है कि ऐसा सिस्टम जिसकी टेक्नोलॉजी ऑब्सोलीट हो चुकी है। तो ऐसे सिस्टम में चेंजेस, अब ऐसे सिस्टम को तो आप चाहेंगे कि वो इम्प्रूव्ड हो, क्योंकि आपके कंपेटिटर्स उससे बेहतर सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब ऐसी सूरत में उसकी मेंटेनेंस बड़ा प्रॉब्लम बन जाती है,
क्योंकि वो ओल्ड कोड में लिखा होता है। अब पहले तो आप यूनिक्स के प्रोग्रामर्स को ढूंढें, ठीक है, उन यूनिक्स के प्रोग्रामर्स को कहें कि जी ये बैठ के कोड समझें जो कि 70s में लिखा गया था, 80s में लिखा गया था। अब उस कोड को समझना बड़ी मुश्किल बात है, ठीक है, उस दौर में इतनी डॉक्यूमेंटेशन भी प्रॉपरली नहीं हुआ करती थी, तभी तो आपको ये वाले कोर्सेज में पढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है, जिसमें बार बार जोर दिया जा रहा है कि आप डॉक्यूमेंटेड तरीके से काम करें, आप एक प्रॉपर तरीके से काम करें, और आपका एनालिसिस डिज़ाइन जो होना चाहिए वेल डॉक्यूमेंटेड और प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेड एंड कमेंटेड होना चाहिए, ताकि कोई भी उसको देखना चाहे तो उसे पता चल जाए कि इसको इसको किस तरह बनाया गया, क्योंकि ये पार्ट भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि किस तरह बनाया गया। और शुरू में तो ये ख्याल नहीं रखा जाता था, जिसकी वजह से ऐसे सिस्टम्स के ऊपर काम करना बहुत मुश्किल हो गया। ओके, सॉफ्टवेयर चेंज स्ट्रेटजीज, अब इसमें आप क्या चीज़ें देखते हैं? सबसे पहले जी सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस, चेंजेस आर मेड इन रिस्पॉन्स टू चेंज रिक्वायरमेंट्स बट द फंडामेंटल सॉफ्टवेयर स्ट्रक्चर इज स्टेबल। अब एक चीज़ है जनाब मेंटेनेंस कहलाती है, उसके अंदर मेंटेनेंस में क्या होता है, देखिए ये डिफरेंट किस्म की चेंज स्ट्रेटजीज हैं। एक स्ट्रेटजीज तो आप अडॉप्ट करते हैं जब आप जिसे आप मेंटेनेंस कहते हैं, उसका मतलब ये होता है कि चेंजेस आर मेड इन रिस्पॉन्स टू चेंज रिक्वायरमेंट्स बट द फंडामेंटल सॉफ्टवेयर स्ट्रक्चर इज स्टेबल। ये बहुत छोटी छोटी चेंजेस जो आती हैं ना सॉफ्टवेयर में, और फॉर एग्जांपल इंटरफेस का कलर चेंज कर दें, अगर वो किसी शॉप के लिए है तो ये नए आइटम्स हैं इन्वेंट्री में ये डाल दें, ठीक है, कोई बटन्स चेंज कर दें, बटन्स ऐड कर दें, बहुत छोटी छोटी सी चेंजेस, ऐसी चेंज जिससे जो ओवरऑल सिस्टम आपका सॉफ्टवेयर वो चेंज ना हो। जिस तरह मेंटेनेंस, मेंटेनेंस के अगर आप लफ्जी मतलब ले लें तो वो होता है कि आप मेंटेनेंस करते रहते हैं, थोड़ी बहुत नोक पलक उसकी चेंज करते रहते हैं। और लेकिन जो फंडामेंटल सॉफ्टवेयर है और जो फंडामेंटल उसके करेक्टरिस्टिक्स हैं और उसके अंदर जो फीचर्स हैं वो सेम रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है जी आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन, ये एक डिफरेंट किस्म की चेंज स्ट्रेटेजी है। उसमें आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन, आप देखें नाम से देखें कि आर्किटेक्चर की ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं चेंज करना, एक एक स्टेट से दूसरी स्टेट लेके जाना, तो आर्किटेक्चर की ट्रांसफॉर्मेशन कर रहे हैं आप। द आर्किटेक्चर ऑफ द सिस्टम इज मॉडिफाइड जनरली फ्रॉम अ सेंट्रलाइज आर्किटेक्चर टू अ डिस्ट्रीब्यूटेड आर्किटेक्चर। अब इसके अंदर ज़्यादातर जो चेंजेस आती हैं ना सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में, वो यही आती हैं कि अगर आपका डेस्कटॉप सिस्टम है, और आजकल चूंकि नेटवर्क का दौर है तो वो कहते हैं कि जनाब इस सिस्टम को आप डिस्ट्रीब्यूटेड कर दें, पहले ये सेंट्रलाइज था अब इसको डिस्ट्रीब्यूटेड कर दें। उसकी मैं छोटी सी आपको मिसाल देता हूँ कि ये जितने आपके बैंकिंग सॉफ्टवेयर हैं और जितने भी बैंक्स हैं पाकिस्तान के अंदर, ये सारे कनेक्टेड हैं एक सेंट्रलाइज कंप्यूटर से, ठीक है, और वो सेंट्रलाइज कंप्यूटर आई थिंक MCB ओन करता है, मुस्लिम कमर्शियल बैंक, और उसकी कराची में है आई थिंक उसका वो सर्वर जहाँ पड़ा हुआ है, वो सेंट्रलाइज सर्वर है, बहुत बड़ी मशीन है। उससे आपके पाकिस्तान के सारे बैंक्स कनेक्टेड हैं जो वन लिंक पे आते हैं, आपने देखा होगा ना ATMs के ऊपर वन लिंक लिखा होता है, उसका क्या मतलब है, एक ही लिंक, उसका क्या मतलब है कि वो MCB से एक लिंक आ रहा है। और अगर आप हबीब बैंक का ATM यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब है आप हबीब बैंक, अब आपका जो रिकॉर्ड है ना पैसों का कि आपके अकाउंट में कितने पैसे पड़े हैं, वो हबीब बैंक के उसमें नहीं लिखे हुए, बल्कि वो एक सेंट्रलाइज कंप्यूटर MCB में पड़े हुए हैं। तो हर शाम को जब क्लोजिंग होती है, उसको बैंकिंग में क्लोजिंग कहते हैं, कि जब आप 5 बजे आपने बैंक की या जनरल ट्रांजेक्शन ख़त्म की, उसके बाद वो एक रन अप चलाते हैं जिससे जितने अकाउंट्स हैं उनकी जो करंट स्टेट है, करंट स्टेट यानी उनके अंदर जितना पैसा अब पड़ा है, वो सारा वो MCB के बैंक को भेज देते हैं, उस सेंट्रलाइज सर्वर को। यही प्रैक्टिस जो है वो हर बैंक करता है, और वो अपने अकाउंट होल्डर्स की जो करंट इन्फॉर्मेशन है हर इवनिंग को MCB के सेंट्रल को भेज देता है। अब जब सारी इन्फॉर्मेशन MCB के सेंट्रल सर्वर को आ गई है, अब
जितने एटीएम्स हैं पाकिस्तान में वो सारे कनेक्टेड हैं एमसीबी के उस सर्वर के साथ। तो फिर जनाब आप जब भी एटीएम से ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस एमसीबी से आपको वो करंट स्टेट पता चल जाती है। यही वजह है कि आप किसी भी एटीएम पे चले जाएं, अभी बैंक पे चले जाएं और वहाँ आप अल्फला का कार्ड यूज़ कर लें, अल्फला पे चले जाएं और वहाँ पे आप किसी और एमसीबी का यूज़ कर लें, नेशनल बैंक का यूज़ कर लें। समझ रहे हैं बात? ये चीज़ कही जाती है सेंट्रलाइज्ड सर्वर वाली, और इस चीज़ की कंप्यूटिंग को कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग। डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब होता है जहाँ बहुत सारे। अब देखें फिर सुबह सुबह क्या होती है प्रैक्टिस, सुबह सुबह अब देखें ऐसा तो हो सकता है कि वो एमसीबी ये अब शाम को अपडेट हुआ ना, ठीक है, अब सुबह सुबह फिर वो सारा जो रात के टाइम जितने पैसे एमसीबी से निकले वो अपडेट हो जाते हैं सारे बैंक्स। सुबह को आप जब बैंक में जाएंगे तो अगर आपने रात को, अब देखें बैंक वालों ने अपना सॉफ्टवेयर रात को बंद किया हुआ था, ये नहीं भी किया था लेकिन वो अपडेट नहीं हो रहा था, ठीक है, और एमसीबी के थ्रू पैसे विदड्रॉ हो रहे थे। तो आपने अगर रात को पैसे निकलवाए, आप सुबह को जाएंगे अपने बैंक में, ठीक है, कोई भी बैंक हो आपका, अल्फला में जाएंगे और देखेंगे तो वो अपडेटेड हुआ होगा जो रात पैसे निकलवाए हैं वो वहाँ पे, क्योंकि सुबह सवेरे एमसीबी से सारे बैंकों को दोबारा से अपडेट चली जाती है। अब इस चीज़ को कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटेड आर्किटेक्चर, कि जिसके अंदर डेटा जो है वो मल्टीपल प्लेसेस पे पड़ा है और एक सर्वर है और क्लाइंट्स हैं जो कि इंटरेक्ट कर रहे हैं अपने अंदर, अपने अपने बीच में। आप शायद ये पढ़ेंगे किसी न किसी कोर्स के अंदर, आप डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग पढ़ेंगे, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग पढ़ेंगे, ठीक है। तो जनाब डिमांड जब शुरू में होता था तो इतना डिस्ट्रीब्यूटेड इन्वायरमेंट नहीं होती थी। जो सिस्टम्स बने हैं अर्ली 90s में, 80s के अंदर, 70s के अंदर, वो डेस्कटॉप कंप्यूटर्स होते थे और लोकलाइज्ड सर्वर होते थे, ठीक है। अब जनाब सेंट्रलाइज्ड होते थे। अब जनाब क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूटेड आर्किटेक्चर। देखिए इंटरनेट भी एक डिस्ट्रीब्यूटेड आर्किटेक्चर की एग्जाम्पल है। तो अब चेंज आ सकती है, चेंजेस की स्ट्रेटेजीज आपने देख ली, मेंटेनेंस हो सकती है या आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन। अब उसके अंदर बहुत बड़ा काम है, पूरे के पूरे आर्किटेक्चर को उठा के चेंज करना। पहले वो सेंट्रलाइज था, अब आप उसको डिस्ट्रीब्यूटेड कर रहे हैं, लेकिन ये भी चेंज ही है। फिर एक चेंज होती है सॉफ्टवेयर री इंजीनियरिंग, नो न्यू फंक्शनैलिटीज एडेड टू द सिस्टम बट इट इज रीस्ट्रक्चर्ड एंड रीऑर्गेनाइज टू फैसिलिटेट फ्यूचर चेंजेस। ये भी एक बड़ी एक्टिविटी है री इंजीनियरिंग। री इंजीनियरिंग के अंदर क्या होता है कि आप उसको किसी नई टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट कर देते। अगर वो पुराने किसी लैंग्वेज में बना हुआ है, जिस तरह मैंने पहले बताया यूनिक्स में बना हुआ है, तो आप उसको जावा पे कर देते। अब इस री इंजीनियरिंग के अंदर दो टेक्निक्स यूज होती हैं। एक पहले यूज होती है रिवर्स इंजीनियरिंग और फिर यूज होती है फॉरवर्ड इंजीनियरिंग, और रिवर्स और फॉरवर्ड टोटल को री इंजीनियरिंग कहा जाता है। इससे क्या मतलब है? रिवर्स इंजीनियरिंग का मतलब ये है कि आप सॉफ्टवेयर को देखते हुए उसका डिज़ाइन बनाएं, यानी सॉफ्टवेयर बना हुआ है जिस तरह मैंने मिसाल दी कि यूनिक्स में बना हुआ बैंकिंग सॉफ्टवेयर, और यूनिक्स ओल्ड हो चुकी है तो अब आप इसको नई टेक्नोलॉजी में लाना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल जावा में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, पहले तो उस सिस्टम को समझेंगे कि यूनिक्स में तो बना हुआ है लेकिन क्या बना हुआ है, उसके अंदर क्या फंक्शनैलिटीज़ हैं, क्या प्रोसेसेस हैं। अब अक्सर ऐसा होता है कि पुराने सिस्टम्स का आपको डिज़ाइन नहीं मिलता, उस दौर में तो ये यूएमएल वगैरह इतनी यूज़ भी नहीं होती थी, ठीक है, कुछ लोग डिज़ाइन बनाते थे, कुछ नहीं भी बनाते थे, और अगर बनाते भी थे वो इतना प्रॉपर नहीं था, उसको समझना आसान नहीं है। तो पहले आप क्या करते हैं कि पूरे सॉफ्टवेयर को उठाते हैं, उसके कोड को देखते हुए आप डिज़ाइन डायग्राम्स बनाते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यूएमएल डायग्राम्स बनाते हैं सारी। इसको कहा जाता है रिवर्स इंजीनियरिंग, आप रिवर्स कर रहे हैं, क्योंकि पहले डिज़ाइन बनना चाहिए फिर इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए, कोडिंग होनी चाहिए, लेकिन आप कोडिंग को देखते हुए डिज़ाइन बना रहे हैं, तो ये क्या हो गया, रिवर्स इंजीनियरिंग, ठीक है। अच्छा, अब मजे की बात तो ये है
हमारे यहाँ पर जो प्रोग्रामर्स होते हैं, मे बी आपने भी अभी असाइनमेंट्स बनानी शुरू कर दी हो तो वो आप ऐसे ही करते होंगे फॉर एग्जाम्पल। और हमारे काफ़ी सॉफ्टवेयर हाउसेज के अंदर यही प्रैक्टिस चल रही है कि उनको जो कहा जाता है ना कि ये चीज़ इम्प्लीमेंट करो, वो बस कीबोर्ड उठाते हैं, माउस उठाते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर देते हैं। प्रॉपर तरीका ये है कि पहले आप उसका डिज़ाइन बनाएं, तमाम डायग्राम्स बनाएं, उसका आर्किटेक्चर बनाएं, और इससे पहले बल्कि एनालिसिस बनाएं, उसका पूरा एनालिसिस करें, एनालिसिस डॉक्यूमेंटेशन करें, एनालिसिस डायग्राम्स बनाएं, फिर आर्किटेक्चर बनाएं, फिर डिज़ाइन बनाएं, ठीक है, उसके बाद आप इम्प्लीमेंटेशन करें। लेकिन जनाब हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले कीबोर्ड उठाते हैं और जनाब कोड लिखना शुरू कर देते हैं। और फॉर एग्जांपल अगर हमें कहा भी गया है कि इसका साथ में डिज़ाइन भी बनाना है तो हम कहते हैं कोई मसला नहीं, हम कोड लिख लेते हैं और जब सॉफ्टवेयर कंप्लीट हो जाता है फिर उस कोड को देखते हुए हम डायग्राम्स बना देते हैं। जितनी क्लासेस हमने कोड में लिखी हैं वही हम क्लास डायग्राम में दिखा देते हैं। अब ये अप्रोच है तो आसान। अच्छा, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, इसलिए ऑफेंड ना होइएगा, ये चीज़ मैंने यूके में भी देखी है। और यूके में बल्कि मेरे जो सुपरवाइज़र होते थे डॉक्टर गैरी एलन, उसने ये चीज़ डिस्कस की एक दिन मेरे साथ कि स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं यहाँ यूके में भी कि वो पहले कोडिंग कर लेते हैं फिर डिज़ाइन बनाते हैं, क्योंकि ये आसान तरीका है, ठीक है, लोग उसमें दिलचस्पी नहीं लेते। अब जितनी क्लासेस आपने बनाई, जितने ऑब्जेक्ट्स बनाए, जितने मेथड्स बनाए, उनको अब आराम से आप डिज़ाइन में दिखा दें। आसान तो है लेकिन इसके इम्प्लीकेशंस देखें तो वो बहुत बड़ी हैं, ठीक है। अगर आप छोटा सा सॉफ्टवेयर इस तरह करेंगे तो उसका तो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर एक कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर है, डिस्ट्रीब्यूटेड सॉफ्टवेयर है, बड़ा सॉफ्टवेयर है, उसकी कोडिंग अगर आपने पहले कर ली बगैर डिज़ाइन बनाए हुए, तो फॉर एग्जांपल आपने 1,000 लाइनें लिख ली और 1,000 लाइनों के बाद आपको पता चला ओहो ये तो पूरी चीज़ मैंने गलत इम्प्लीमेंट की है। अब वो 1,000 लाइनें जो हैं मे बी आपने महीने में 2 महीने में लिखी हैं, ठीक है, और उसकी अब जब उसके अंदर एरर पता चलेगा ना तो फिर वो महीना 2 महीना दोबारा से लगाना पड़ेगा, और फिर उसकी कॉस्ट, ठीक है, उसकी एफर्ट, उसका टाइम देखें वो कितना आपको। और ये तो मैं 1,000 की बात कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल पूरा सॉफ्टवेयर बना लें और बाद में पता चले ओहो सारा ही गलत है, फिर सोचें। लेकिन अगर वही सॉफ्टवेयर सारे का सारा बनाने की बजाय आप उसको पहले पेपर पे बनाएं, यूएमएल की मदद से, डायग्राम्स की मदद से, मॉडल्स की मदद से, तो अब जब उस पेपर वाले को आप बार बार वैलिडेट करें, वहां अगर गलतियां निकलेंगी ना तो उसके ऊपर एफर्ट भी कम खर्च होगी, टाइम भी कम खर्च होगा, पैसा भी कम खर्च होगा। जब आपका डिज़ाइन पूरी तरह कंप्लीट हो जाए और एरर फ्री हो जाए, कॉन्फ्लिक्ट फ्री हो जाए, तब आप उसको उठा के इम्प्लीमेंट करें, तो ये एक बेहतर तरीका है। अब छोटे छोटे सॉफ्टवेयर को अगर आप इस तरीके से करते हैं ना, ओल्ड तरीके से, ठीक है, और वो तो चलें चल जाते हैं, लेकिन कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर को बगैर डिज़ाइन किए हुए आप नहीं बना सकते। बल्कि आजकल तो वो फॉर्मल लैंग्वेज जो कि पहले डाई आउट हो चुकी थी, 80s 70s में तो काफ़ी फेमस थी फॉर्मल लैंग्वेज, जिसमें जेड लैंग्वेज यूज़ होती थी 80s के अंदर, 70s के अंदर। उसके अंदर क्या करते हैं कि आप अपनी तमाम रिक्वायरमेंट्स को, आप अपने मॉडल्स को, एल्गोरिदम्स को, आप मैथमेटिकल इक्वेशंस में लिखते हैं और फिर उनको मैथमेटिकली प्रूव करते हैं, क्योंकि मैथमेटिक आपको कभी गलत जवाब नहीं देती। मैथमेटिक में क्या होता है, 2 + 2 = 4, अब 2 + 2 कभी 5 नहीं आ सकता, ठीक है, 2 + 2 कभी 6 नहीं आ सकता, तो उसके अंदर गलती की गुंजाइश नहीं होती। तो कभी कभी ये होती है ना, रिक्वायरमेंट्स आपस में कंट्राडिक्टरी होती हैं, कन्फ्लिक्ट होते हैं रिक्वायरमेंट्स के अंदर, वो चीज़ें डिज़ाइन में कैप्चर नहीं होती। तो आप अपने, मैं एक छोटी सी मिसाल दे दूँ, अगर आप टाइम टेबल को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं सॉफ्टवेयर में, ठीक है, क्लासेस का शेड्यूल बना रहे हैं, और खुसूसन यूनिवर्सिटी में होता होगा, बल्कि आपने भी शायद एक्सपीरियंस किया हो, वल आपका तो डिस्टेंस लर्निंग है लेकिन शायद उसके बावजूद भी आपने भी एक्सपीरियंस किया हो कि कन्फ्लिक्ट्स आते हैं। जिस तरह टाइम टेबल अगर आप बना रहे हैं तो उसके अंदर फॉर एग्जांपल 10 रूम है और आपने उसमें मुख्तलिफ कोर्सेज की क्लासेस अरेंज करवानी है, ठीक है,
कि क्लास नंबर वन के अंदर जनाब ऑपरेटिंग सिस्टम की क्लास हो रही है, वन टू के अंदर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की हो रही है, थ्री के अंदर सॉफ्टवेयर कंस्ट्रक्शन हो रही है। अब अगर क्लासरूम थोड़े हैं और आपने उनको एकोमोडेट करना है तो कभी कभी क्लैशेस भी आ सकते हैं, ठीक है। क्लैशेस से मतलब ये है कि आप एक ही क्लास में दो कोर्सेज को रखवा दें, ठीक है, या एक टीचर को दो कोर्सेज में एक ही टाइम पे एंगेज कर दें, या एक बच्चा है और वो नया कोर्स ले रहा है और उसी टाइम पे वो एक पिछले कोर्स में फेल हुआ था, अब उसको वो वाला कोर्स पढ़ना है, तो उसी टाइम पे उसका पिछले कोर्स की क्लास भी है, तो ये भी क्लैश आ गया उसके लिए, वो अब दो क्लासों में कैसे बैठे। अभी इस तरह के जो कन्फ्लिक्ट्स हैं ना और क्लैशेज हैं, ये मैथमेटिकल इक्वेशन से बड़े आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। आप मैथमेटिक्स में लिख दें ये सारी चीज़ें, उनको रन करें तो वो बता देगा आपको। काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर हैं, एलॉयस एक सॉफ्टवेयर है, अगर आप कभी यूज़ करना चाहें तो वो आपको बता देता है कि ये जी क्लैश आ रहा है, तो फिर आप उस क्लैश को चेंज करते हैं। अब ये जितने नासा के सॉफ्टवेयर हैं, नासा है ना अमेरिकन कंपनी जो कि स्पेस में जाती है, रॉकेट्स के मतलब जो रॉकेट्स बनाती है, ऑपरेट करती है नासा, अब वो उसमें जितने सॉफ्टवेयर यूज होते हैं ना, वहाँ पर मैथमेटिकल इक्वेशन से उन सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट्स चेक की जाती हैं, ठीक है। और इस तरह का, और ये जो मैंने एलॉय आपको बताया टूल, ये खसूसन नासा के अंदर यूज़ होता है, ठीक है। और मेरी एक टीचर थी यूके के अंदर, और उन्होंने हमें ये टूल बनाया पढ़ाया था, क्योंकि वो 3-4 साल नासा में काम कर चुकी थी, तो उन्होंने हमें ये टूल बताया था कि ये नासा में यूज़ हो रहा है। वो टूल इतना पावरफुल है कि वो आपको आपकी पूरी रिक्वायरमेंट्स को मैथमेटिकल में लिख के प्रूव कर सकता है। तो अब ये जो चीज़ है ना कि री इंजीनियरिंग यही है, मैं रिवर्स इंजीनियरिंग पे बात कर रहा था, तो रिवर्स इंजीनियरिंग है कि आप कोड को देखते हुए मॉडल बनाएं। ये तो हो गया जी रिवर्स। फॉर एग्जांपल हम उस लेगेसी सिस्टम को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, वो जो बैंकिंग वाले की मैंने आपको मिसाल दी, तो उसमें आपने कोड को देखा, उससे मॉडल बनाया, अब आपने फॉरवर्ड इंजीनियरिंग करनी। फॉरवर्ड से मतलब ये है कि अब आपने उस डिज़ाइन को देखते हुए कोडिंग करनी है, ये हो गया फॉरवर्ड। फॉरवर्ड से मतलब है जिस तरह नॉर्मल इंजीनियरिंग होती है, आप पहले डिज़ाइन बनाते हैं फिर कोडिंग करते हैं। अब रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों को मिला के क्या बना? री इंजीनियरिंग, क्योंकि यूनिक्स में तो वो पहले से बना हुआ था, हम उसको री इंजीनियर कर रहे हैं जावा में, और री इंजीनियरिंग करने में हमने दो फेजेस यूज किए हैं, रिवर्स इंजीनियरिंग फॉरवर्ड इंजीनियरिंग। अब ये भी रिक्वायर्ड होता है। अब आपको मैंने तीन स्ट्रेटजीज बताई चेंज में, ठीक है। या तो आप सिंपल नोक पलक दूर करेंगे, उसे सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस कहा जाएगा। हाँ, आपने पूरा आर्किटेक्चर चेंज कर दिया, उसको आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन कहा जाएगा। और अगर आपने पूरे का पूरा सिस्टम उठा के किसी नई टेक्नोलॉजी में इम्प्लीमेंट किया तो उसे क्या कहा जाएगा? री इंजीनियरिंग। अच्छा, दीज स्ट्रेटजीज मे बी अप्लाइड सेपरेटली और टुगेदर। ऐसा भी हो सकता है कि आप आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन और री इंजीनियरिंग दोनों इकट्ठे कर रहे हैं, या आप सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस के दौरान ही आपने आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन भी कर डाली है, तो ये सेपरेट भी हो सकते हैं और इकट्ठे भी। उसके बाद है जी प्रोग्राम इवोल्यूशन डायनामिक्स। प्रोग्राम इवोल्यूशन डायनामिक्स इज द स्टडी ऑफ द प्रोसेसेस ऑफ सिस्टम चेंज। अब हम इस पूरे पैराडाइम को, जब हम सिस्टम के चेंज होने के प्रोसेसेस को पढ़ते हैं ना, इस पूरी चीज को कहा जाता है प्रोग्राम इवोल्यूशन डायनामिक्स। आफ्टर मेजर एम्पिरिकल स्टडी, लेमन एंड बैलडे proposed that there were a number of laws which applied to all system as they evolved. ये दो researchers थे, Lehman और Balladay, उन्होंने देखा कि कुछ laws हैं जो कि use होते हैं जब system evolve हो रहा होता है। There are sensible observations rather than laws. They are applicable to large system developed by large organization, perhaps less applicable in other cases. अब हम देखते हैं, ये उन्होंने फिर laws introduce करवाए। हम पहला लॉ देखते हैं कि कॉन्टिन्यूइंग चेंज।
A program that is used in a real-world environment necessarily must change or become progressively less useful in that environment. ये लॉज उन्होंने एवोल्यूशन के लॉज बनाए हैं सॉफ्टवेयर के, उसमें सबसे पहली चीज बताई है कि कॉन्टिन्यूइंग चेंज इज अ मस्ट, कि या तो सॉफ्टवेयर को आप कॉन्टिन्यूसली चेंज करते रहें या फिर वो कम से कम इफेक्टिव होता जाएगा. आप देख सकते हैं, अपने इर्द गिर्द देख सकते हैं, क्या आप पुराने फोन यूज करते हैं, वो जो इंस्टा फोन, पता नहीं आपने देखे भी हैं कि नहीं, सबसे पहला जो मोबाइल फोन पाकिस्तान में आया था वो इतना बड़ा होता था इंस्टा फोन, कभी देखा है किसी को उठाए हुए? बल्कि किसी को आजकल वो ऑफिस के अलावा और कुछ घरों के अलावा वो जो फोन है पीटीसीएल के वो यूज करते देखा? या आपने किसी को ब्लैक एंड व्हाइट टीवी यूज करते देखा है? या आपने किसी को किसी यू नो दुकान में चले जाए और उसके अंदर वो सॉफ्टवेयर पड़ा हुआ हो, कंप्यूटर वो कमांड्स दे रहे हो, ठीक है, ब्लैक स्क्रीन हो और उसके अंदर कमांड्स दे रहे हो? अब ये क्या चीज़ है, अब ये नज़र नहीं आ रही. तो या तो आप अपने सॉफ्टवेयर को चेंज करेंगे हालात के मुताबिक या फिर वो कम से कम इफेक्टिव होता जाएगा. तो ये बड़ा खूबसूरत लॉ बनाया और ये लॉ आप अपने ऊपर भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं कि कॉन्टिन्यूइंग चेंज, मैं वैसे हट के बात कर रहा हूँ लेकिन कॉन्टिन्यूइंग चेंज इज इम्पॉर्टेंट. आपको हालात के मुताबिक अपने आप को चेंज करना पड़ता है और वो जो चेंज आएगी आपके अंदर, और अगर आप चेंज नहीं करेंगे, ठीक है, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आज से 7-8 साल पहले अगर आप सोचते थे कि जी बस मैं इंजीनियरिंग करूँगा या डॉक्टरेट करूँगा, और अगर आज आप देखें तो अपने इर्द गिर्द ज़रा देखें हालात कितने चेंज हो चुके हैं. मोबाइल टेक्नोलॉजी आ चुकी है, इंटरनेट टेक्नोलॉजी आ चुकी है, ठीक है, कंप्यूटर साइंस जो है वो इतनी इन है, वो डॉक्टरी और इंजीनियरिंग से कहीं ऊपर जा रही है. मैं एक प्रोफेशनल वाइज कह रहा हूँ, स्टिल डॉक्टर इंजीनियर्स आर रियली रिस्पेक्टेबल एंड दे इट इज़ अ वेरी गुड प्रोफेशन, बट आई एम जस्ट सेइंग, गिविंग यू एन एग्जांपल कि हालात के मुताबिक चेंज करना पड़ता है कि अभी देखें डिमांड किस चीज़ की है, और जो चीज़ें नई डिमांड को देखते हुए चेंज होती हैं, जो कंपनीज चेंज होती हैं, सिर्फ वही सस्टेन करती हैं. अभी आपने देखा होगा नोकिया नीचे जा रहा है, आज से 7-8 साल पहले सिर्फ नोकिया होता था मोबाइल टेक्नोलॉजी में, आज से 7-8 साल पहले सिर्फ याहू होता था, अब देखें गूगल है हर तरफ. तो क्या हुआ, याहू ने चेंज नहीं किया अपने आप को, नोकिया ने अपने आप को प्रॉपरली चेंज नहीं किया. इसी तरह जो बिजनेसेस होते हैं, ठीक है, वो भी जब तक इवॉल्व नहीं होते और वो हालात के मुताबिक चेंज नहीं होते वो पीछे रह जाते हैं. तो कॉन्टिन्यूइंग चेंज सॉफ्टवेयर के अंदर भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है. फिर है इंक्रीजिंग कॉम्प्लेक्सिटी, एज एन इवॉल्विंग प्रोग्राम चेंजेस इट्स स्ट्रक्चर टेंड्स टू बी मोर कॉम्प्लेक्स, एक्स्ट्रा रिसोर्सेज मस्ट बी डिवोटेड टू प्रिजर्विंग एंड सिंप्लीफाइंग द स्ट्रक्चर. तो अब जिस तरह के उसके प्रोग्राम इवॉल्व होता है ना, तो उसका जो स्ट्रक्चर है वो कॉम्प्लेक्स होता जाता है. इसका क्या मतलब है, मैंने अभी आपको जिस तरह चेंज की मिसाल दी, तो अगर आप मुस्तकिल चेंज करते रहेंगे अपने सॉफ्टवेयर में तो सॉफ्टवेयर तो इवॉल्व होता रहेगा. इवॉल्व से मतलब ये है उसके अंदर चेंजेस आती रहेंगी और वो चेंजेस उसके आर्किटेक्चर को कॉम्प्लेक्स करती जाएंगी, उसके प्रोग्राम को कॉम्प्लेक्स करती जाएंगी, ठीक है. तो उसकी कॉम्प्लेक्सिटी को भी साथ साथ आपने स्टेबल करना है, उसको चेंज करते रहना है ताकि वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना रहे. फिर लार्ज प्रोग्राम एवोल्यूशन, प्रोग्राम एवोल्यूशन इज़ अ सेल्फ रेगुलेटिंग प्रोसेस, सिस्टम एट्रीब्यूट सच एज साइज, टाइम बिटवीन रिलीजेज एंड द नंबर ऑफ रिपोर्टेड एरर्स आर अप्रॉक्सीमेटली इनवेरिएंट फॉर ईच सिस्टम रिलीज. अब लार्ज प्रोग्राम एवोल्यूशन की, अब वो एवोल्यूशन तो होनी ही होनी है, ठीक है, सॉफ्टवेयर की, और वो तो सेल्फ रेगुलेटिंग प्रोसेस है, वो तो चलना है.
उस एवोल्यूशन के साथ साथ उसका साइज बढ़ता जाएगा, टाइम बढ़ता जाएगा, ठीक है, और उसके अंदर रिपोर्टेड एरर्स भी ज़्यादा आ सकते हैं, तो इस चीज़ का भी ख्याल रखना है। ऑर्गेनाइजेशनल स्टेबिलिटी ओवर अ प्रोग्राम्स लाइफ टाइम, इट्स रेट ऑफ डेवलपमेंट इज अप्रोक्सीमेटली कॉन्स्टेंट एंड इंडिपेंडेंट ऑफ द रिसोर्सेज डिवोटेड टू सिस्टम डिवेलपमेंट। अच्छा, अब ओवर अ प्रोग्राम्स लाइफ टाइम इट्स रेट ऑफ डेवलपमेंट इज अप्रोक्सीमेटली कॉन्स्टेंट, यानी कि जितना अरसा आपका सॉफ्टवेयर चलता रहेगा उसका जो रेट ऑफ डेवलपमेंट और रेट ऑफ एवोल्यूशन है, इवॉल्विंग है, वो कॉन्स्टेंट है। कॉन्स्टेंट से मुराद ये है कि एक सर्टन पीरियड पे उसने चेंज होना ही होना है, ठीक, ये लॉज है, मतलब इन लॉज को देखते हुए आप चेंजेस आराम से ला सकते हैं। कंजर्वेशन ऑफ फेमिलैरिटी ओवर द लाइफ टाइम ऑफ अ सिस्टम द इंक्रीमेंटल चेंज इन ईच रिलीज इज अप्रोक्सीमेटली कॉन्स्टेंट, ये अगेन वही बात आई कि उसके अंदर जो चेंज है वो कॉन्स्टेंट है, ठीक है, यानी वो आनी है और एक प्रॉपर ड्यूरेशन से आनी आनी। एप्लीकेबिलिटी ऑफ लेमन्स लॉ, दिस हैज नॉट येट बीन एस्टेब्लिश्ड, देयर आर जनरली एप्लीकेबल टू लार्ज टेलर सिस्टम डेवलप बाय लार्ज ऑर्गेनाइजेशन। अभी ये जो लेमन्स मैंने लॉज आपको पढ़ाए हैं ये कॉमनली छोटे सॉफ्टवेयर छोटे सिस्टम्स पे लोग यूज़ नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी लार्ज सिस्टम्स के ऊपर ये यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, और यूज़ होते हैं और लार्ज कंपनीज बिग कंपनीज इनको इस्तेमाल करती हैं। इट इज़ नॉट क्लियर हाउ दे शुड बी मॉडिफाइड फॉर श्रिंक रैप्ड सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स, ठीक है, सिस्टम्स दैट इनकॉर्पोरेट अ सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ कॉट्स कंपोनेंट्स। कॉट्स कंपोनेंट्स होते हैं जो आपके कंपोनेंट बेस्ड प्रोग्रामिंग में आप बनाते हैं और उनको अलग-अलग बनाते हैं और फिर उनको जोड़ देते हैं, तो स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन मीडियम साइज सिस्टम्स, तो इन सिस्टम्स के लिए अभी इन लॉज को इम्प्लीमेंट करना ज़रा मुश्किल है, तो मे बी दे नीड टू बी मॉडिफाइड फॉर दीज काइंड ऑफ सिस्टम्स। तो बस बताने का मकसद ये था कि लेमन के लॉज जो हैं वो यूज़ हो रहे हैं कुछ कंपनीज में, बड़ी कंपनीज में, लेकिन छोटी कंपनीज अभी तक इनको अडॉप्ट नहीं कर पाई। ओके जी, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस, अब हमने चेंज को पढ़ लिया, लेमन के लॉज पढ़ लिए, फिर किस तरह की चेंजेस आ सकती हैं। अब हम देखते हैं कि सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस की कुछ टाइप्स हैं, कुछ कैटेगरीज हैं, उनको हम देखते हैं। सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस में पहले तो हम देखते हैं कि व्हाट इज इट, व्हाट इट इज, इट्स द जनरल प्रोसेस ऑफ चेंजिंग अ सिस्टम आफ्टर इट हैज़ बीन डाइवर्टेड, जब ये डिलीवर हो चुका है, जब ये दे दिया गया, उसके बाद जो चेंजेस आनी है ना, उस पूरे इस प्रोसेस को कहा जाता है सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस। द चेंज मे बी सिंपल चेंजेस टू करेक्ट कोडिंग एरर्स, मोर एक्सटेंसिव चेंजेस टू करेक्ट डिजाइन एरर्स, और सिग्निफिकेंट एनहेंसमेंट टू करेक्ट स्पेसिफिकेशन एरर और अकोमोडेट न्यू रिक्वायरमेंट्स। तो ये सारी किस्म की चीज़ें जो है ना ये मेंटेनेंस के अंदर आती हैं। सबसे पहले तो वो इतनी सिंपल हो सकती है कि आप सिंपल थोड़ा सा कोड जो है वो करेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, जहाँ पे कोड के अंदर कोई थोड़ी बहुत चेंजेस है आप वो कर रहे हैं, या हो सकता है मोर एक्सटेंसिव चेंजेस टू करेक्ट डिज़ाइन एरर्स। अगर डिज़ाइन एरर्स को अगर आप चेंज कर रहे हैं ना, तो वो एक बड़ी किस्म की चेंज है, क्योंकि डिज़ाइन जो होता है वो अटैच्ड होता है बहुत सारे कोड के साथ। फॉर एग्ज़ाम्पल डिज़ाइन के अंदर अगर आप क्लासेस को चेंज कर रहे हैं, क्लासेस या आप उसके पूरे आर्किटेक्चर को चेंज कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत में एक नया मॉड्यूल ऐड कर रहे हैं या डिलीट कर रहे हैं, ऐसी सूरत में आपको बड़ी चेंजेस लानी पड़ेंगी, इसको बड़ी चेंज कहा जाता है, क्योंकि आपको नई क्लासेस हटानी पड़ेंगी, फिर उन क्लासेस वो क्लासेस जिन और क्लासेस के साथ अटैच्ड है उन क्लासेस में चेंजेस लानी पड़ेंगी। और सिग्निफिकेंट एनहेंसमेंट टू करेक्ट स्पेसिफिकेशन एरर्स, अच्छा अब उससे भी बड़ी चेंज है कि अगर स्पेसिफिकेशन एरर आ गई, स्पेसिफिकेशन एरर कहा जाता है, मैंने आपको बार बार बताया स्पेसिफिकेशन होता है रिक्वायरमेंट्स फीचर्स या फंक्शनैलिटीज जो आप अपने सॉफ्टवेयर में डालते हैं। अब वो शुरू में आप जब एनालिसिस कर रहे होते हैं और आप जब कस्टमर से पूछते हैं कि उन्हें किस किस्म का सॉफ्टवेयर चाहिए, तो वो आपको स्पेसिफिकेशंस बताते हैं, और अगर उनमें चेंजेस आ गई, या वो चेंजेस क्लाइंट कह सकता है, या वो उनमें एरर आ सकती है, यानी
क्लाइंट ने कोई और बताई थी रिक्वायरमेंट्स, कोई और स्पेसिफिकेशन बताई थी, आपने उसको समझा ही गलत है सारा, तो आपने सॉफ्टवेयर बना के दे दिया। अब वो क्लाइंट कह सकता है कि ओहो मैंने ये तो नहीं कहा था, ये स्पेसिफिकेशन ऐसे तो नहीं होनी चाहिए थी, ये तो डिफरेंट होनी चाहिए थी। तो ऐसी सूरत में फिर आपको सिग्निफिकेंट एनहेंसमेंट करनी पड़ती है, यानी कि आपको सारा चीज़ चेंज करनी पड़ेगी, क्योंकि स्पेसिफिकेशन तो एनालिसिस फेज में होती है। तो ना सिर्फ आपने स्पेसिफिकेशन चेंज करनी है, फिर आपने उसका डिज़ाइन चेंज करना है, फिर आपने उसका कोड चेंज करना है, तो इट इज़ अ लॉन्ग प्रोसेस। फिर और क्या है, और एकोमोडेट न्यू रिक्वायरमेंट्स, या फिर आप उसके अंदर नई रिक्वायरमेंट, नई स्पेसिफिकेशंस ऐड करें, नई फंक्शनैलिटीज ऐड करें, तो ये भी मेंटेनेंस में आता है। मेंटेनेंस के करेक्टरिस्टिक्स हम देखते हैं, वी नीड टू लुक एट मेंटेनेंस फ्रॉम थ्री डिफरेंट व्यू पॉइंट्स, ठीक है। पहला क्या है, द एक्टिविटीज रिक्वायर्ड टू अकम्पलिश मेंटेनेंस फेज एंड द इम्पैक्ट ऑफ अ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अप्रोच और लैक देयर ऑफ ऑन द यूजफुलनेस ऑफ सच एक्टिविटीज। तो सबसे पहले आप जो मेंटेनेंस को आप देखते हैं, तो सबसे पहले देखते हैं कि एक्टिविटीज कि आपने मेंटेनेंस करने के लिए कौन कौन सी एक्टिविटीज करनी है, एंड द इम्पैक्ट ऑफ अ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अप्रोच ऑन द यूजफुलनेस ऑफ सच एक्टिविटीज। फिर आपने उसके लिए कौन सी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अप्रोच अडॉप्ट करनी, ठीक है जी। द कॉस्ट इज एसोसिएटेड विद द मेंटेनेंस फेज, अब दूसरी बात आ गई कि अब मेंटेनेंस के साथ कितनी कॉस्ट अटैच है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिस तरह मैंने आपको कुछ बड़ी बड़ी चेंजेस कही हैं, डिज़ाइन वाली चेंज होगी, स्पेसिफिकेशन वाली होगी, तो इस पर कितना टाइम लगेगा और उस टाइम के दौरान कितनी मैन पावर यूज होगी, कितने रिसोर्सेज यूज होंगे, टाइम मनी, ये सब चीज़ों का ख्याल रखना है। तो ये सारी चीज़ें कॉस्ट में ऐड होती हैं। द प्रॉब्लम्स दैट आर फ्रिक्वेंटली इनकाउंटर्ड व्हेन सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस इज अंडरटेकन, तीसरा चीज़ क्या देखनी है कि जब मेंटेनेंस की जा रही है तो उसके साथ क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं। उन प्रॉब्लम्स में सबसे पहले तो एक रिफैक्टरिंग चीज़ होती है, चलें वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। दूसरी चीज़ होती है रिग्रेसिव टेस्टिंग, मैंने आपको लास्ट टाइम पढ़ाया था कि कभी कभी ऐसा होता है कि एक चेंज लाने की वजह से जो बाकी पार्ट्स हैं सिस्टम के, जो बाकी मॉड्यूल्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, जो कि पहले ठीक काम कर रहे थे, लेकिन एक चेंज लाने की वजह से वो ख़राब हो गए या वो सही काम नहीं कर रहे, हो सकता है ना। आप चेंज लेकर आएँ तो वो चेंज, फॉर एग्जांपल आप कुछ कोड हटा दें, कुछ कोड चेंज कर दें, और अगर वो कोड किसी और क्लासेस के साथ कनेक्टेड है और उन क्लासेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन चूंकि आपने वो कोड चेंज कर दिया है, वो क्लासेस चेंज कर दी हैं जो दूसरी क्लासेस के साथ अटैच थी, तो अब जब चूंकि आपने ये चेंज किया तो आपको बाकी क्लासेस को भी देखना है और बाकी कोड को भी देखना है कि कहीं उसके ऊपर इफेक्ट तो नहीं हो गया। तो जनाब मेंटेनेंस इतनी आसान नहीं होती, तो उसके अंदर ये तीन चीज़ें कि एक तो कौन कौन सी एक्टिविटीज़ होंगी जिनके थ्रू मेंटेनेंस किया जाएगा, दूसरा उसके साथ कौन सा सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अप्रोच यूज़ करनी पड़ेगी, फिर उसके साथ कौन सी कॉस्ट, कितनी कॉस्ट अटैच है, और आखिरी है कि उसके साथ क्या प्रॉब्लम्स हैं, यानी मेंटेनेंस करने के बाद क्या आपको प्रॉब्लम आ सकते हैं, ठीक है जनाब। ओके, टाइप्स ऑफ मेंटेनेंस में मेंटेनेंस टू रिपेयर सॉफ्टवेयर फॉल्ट, एक तो आप मेंटेनेंस करते हैं कि आप सॉफ्टवेयर फॉल्ट्स को रिपेयर कर रहे हैं। चेंजिंग अ सिस्टम टू करेक्ट डेफिशिएंसीज इन द वे मीट्स इट्स रिक्वायरमेंट्स, ठीक है। सॉफ्टवेयर फॉल्ट को रिपेयर करना है तो उसमें क्या देखना है कि डेफिशिएंसीज को आपने दूर करना है, लेकिन इस तरह दूर करना है कि रिक्वायरमेंट्स को मीट करें, यानी जो रिक्वायरमेंट्स सॉफ्टवेयर की हैं उनसे इधर उधर ना हो जाए। डेफिशिएंसीज से मतलब है कि कोई वीकनेसेस हैं, कोई एरर्स हैं, उनको आप रिपेयर करना चाहते हैं। नंबर टू है मेंटेनेंस टू अडॉप्ट सॉफ्टवेयर टू अ डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम, तो एक तो आप मेंटेनेंस करेंगे एरर्स को रिमूव करने की, दूसरा है कि आपने एक डिफरेंट ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट में लेके जाना है सॉफ्टवेयर को। चेंजिंग अ सिस्टम सो दैट इट ऑपरेट्स इन अ डिफरेंट एनवायरनमेंट, कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम फ्रॉम इट्स इनिशियल इम्प्लीमेंटेशन। फॉर एग्जांपल वही बात है कि अगर यूनिक्स में बना हुआ है, आप उसको जावा में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं या उसको प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट करना चाहते हैं। वैसे जावा प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है,
कि अगर आप जावा में इम्प्लीमेंट करें तो आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चला सकते हैं। तो इस तरह की भी मेंटेनेंस हो सकती है कि उसको एक लैंग्वेज से उठा के आप दूसरी लैंग्वेज में इम्प्लीमेंट करें। मेंटेनेंस टू ऐड टू और मॉडिफाई द सिस्टम्स फंक्शनैलिटी, मॉडिफाइंग द सिस्टम टू सेटिस्फाई न्यू रिक्वायरमेंट्स। तो आपको शायद नई रिक्वायरमेंट्स ऐड करनी पड़े, ठीक है, उसके लिए आपको सिस्टम मॉडिफाई करना पड़ता है, ठीक है जी। ओके जी, अब ये जो चीज है आप देखें कि इसमें मेंटेनेंस टाइप्स में फंक्शनैलिटी एडिशन और मॉडिफिकेशन, ये डिस्ट्रीब्यूशन है जो कि मेंटेनेंस में डिफरेंट एक्टिविटीज की आती है। तो ऑन एवरेज, ये एक स्टडी थी जो कि इस पेपर के अंदर पब्लिश हुई थी, जिसका नाम था मेंटेनेंस एफर्ट डिस्ट्रीब्यूशन, कि ये आपको बता रहा है कि कितनी एफर्ट लगती है जब आप मेंटेनेंस कर रहे होते हैं, और मुख्तलिफ किस्म की मेंटेनेंस में मुख्तलिफ यानी कितनी एफर्ट्स लगती हैं। अगर आप सिर्फ फॉल्ट रिपेयर कर रहे हैं तो 17% एफर्ट लगती है, अगर आप ओवरऑल देखें, अगर आप एफर्ट को 100 कहें और आप ये देखें कि अगर फॉल्ट रिपेयर एक टाइप की मेंटेनेंस है, सॉफ्टवेयर एडॉप्शन एक टाइप की है, और फंक्शनैलिटी एडिशन और मॉडिफिकेशन एक टाइप की है, तो इनमें सबसे ज़्यादा एफर्ट या मेहनत किस पे लगती है? तो सबसे ज़्यादा लग रही है कि अगर आपने कोई फंक्शनैलिटी ऐड करनी है या आपने कोई बड़ी मॉडिफिकेशन करनी है, सॉफ्टवेयर में कोई बड़ी चेंज करनी है, तो अभी आप देखें उसके अंदर 65% एफर्ट लगती है। यानी जारी बात है, अगर कोई आपने नया उसके अंदर फंक्शनैलिटी, उसकी रिक्वायरमेंट, उसकी स्पेसिफिकेशन ऐड करनी, तो सबसे ज़्यादा एफर्ट वाला ये वाला काम है। उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है सॉफ्टवेयर एडॉप्शन, कि सॉफ्टवेयर के आपने न्यू इन्वायरमेंट के मुताबिक एडॉप्ट करवाना है, जिसमें टेक्नोलॉजी चेंजेस भी आ सकती हैं। अगर वो पुराने सॉफ्टवेयर में बना हुआ था, अब आप उसको नए में कर रहे हैं, नए ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए बना रहे हैं, तो एडॉप्ट करवा रहे हैं उसको चेंजिंग इन्वायरमेंट से, तो इसमें 18% आती है। और सबसे कम एफर्ट आती है फॉल्ट रिपेयर, क्योंकि अगर उसमें एरर्स वगैरह आ गए हैं छोटे मोटे, ठीक है, वो आप कोड को ही चेंज करके एरर्स अकोमोडेट कर लेते हैं, उसके अंदर इतनी एफर्ट इस्तेमाल नहीं होती। तो जनाब सबसे ज़्यादा एफर्ट किस में आ गई कि अगर पूरी की पूरी फंक्शनैलिटी ऐड करनी, ठीक है जी। अच्छा, डेवलपमेंट वर्सेस मेंटेनेंस, अगर आप इसके अंदर भी वैसे ही काम कर रहे हैं, कोड चेंज कर रहे हैं, डिज़ाइन चेंज कर रहे हैं, ठीक है, तो जनाब डेवलपमेंट में और मेंटेनेंस में फिर क्या फ़र्क हुआ? अब डेवलपमेंट है नॉट डायरेक्टली लिंक टू द रियल वर्ल्ड, और मेंटेनेंस है डायरेक्टली ड्रिवन बाय द रियल वर्ल्ड। ये आप समझने की कोशिश करें, यानी कि जब डेवलपमेंट आप कर रहे हैं तो वो लिंक्ड नहीं है रियल वर्ल्ड से, क्योंकि आपको नहीं पता, आप सॉफ्टवेयर हाउस में बना रहे हैं, एक सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, ठीक है, आप उसकी टेस्टिंग करवाते हैं, सर्विस करवाते हैं, मुख्तलिफ लोगों से पूछते हैं कि इसके ऊपर कैसे काम करना है, मुख्तलिफ यूजर्स को बुला के उनके ऊपर बैठाते हैं, उन्होंने कहते हैं आप इस्तेमाल करें और फिर अपना फीडबैक दें, लेकिन अभी ये रियल वर्ल्ड को तो नहीं दिया आपने, यानी अभी आप इसके एक्चुअल यूजर्स को तो नहीं दिया। जिस तरह एक वेबसाइट है, वो कितने लोग यूज़ करेंगे उसको, मिलियंस लोग यूज़ करेंगे, तो अभी रियल वर्ल्ड में नहीं गया। तो आप जब डेवलपमेंट उसकी कर रहे हैं, उस वेबसाइट को बना रहे हैं, तो ये रियल वर्ल्ड के साथ लिंक नहीं है। रियल वर्ल्ड से मतलब है उसके रियल यूजर्स जो बाद में उसको इस्तेमाल करेंगे, वो रियल वर्ल्ड में रहते हैं ना। तो अभी तक वेबसाइट या एप्लीकेशन उन तक नहीं पहुंची। लेकिन मेंटेनेंस कब होती है? जब आपकी एप्लीकेशन या वेबसाइट यूजर्स के पास पहुंच जाती है और फिर यूजर्स अपना फीडबैक दे चुके होते हैं, अब आप उसमें चेंजेस करते हैं। तो ये फर्क है मेंटेनेंस और डेवलपमेंट में। दूसरा फर्क क्या है? डेवलपमेंट में फ्रीडम होती है, लेकिन मेंटेनेंस में कंस्ट्रेंट बाय एग्जिस्टिंग सिस्टम। अब जब आप डेवलपमेंट कर रहे हैं तो आपके पास फ्रीडम है, आप इसको जैसे बना लें, जैसे मॉडिफाई कर लें, उसके अंदर जैसे चेंजेस कर लें। फिर आपने जब उसको डिलीवर कर दिया, तो मेंटेनेंस में ना आप कंस्ट्रेंड हैं कि एग्जिस्टिंग सिस्टम को बरकरार रखना है। यानी ऑफ कोर्स मेंटेनेंस जब करते हैं तो वो जो सिस्टम होता है बना हुआ, उसके अंदर चेंजेस करते हैं ना, तो सिस्टम को तो चेंज नहीं करना, सिस्टम तो वैसे का वैसे रहेगा, उसके अंदर चेंजेस लेकर आनी है।
तो आप उसके साथ कंस्ट्रेंड है, सिस्टम के साथ अटैच्ड है. अब डेवलपमेंट में डिफेक्ट्स हैव नो इमीडिएट इफेक्ट. डिफेक्ट्स डिसरप्ट प्रोडक्शन. अब डेवलपमेंट के दौरान अगर कोई डिफेक्ट्स आ गए, प्रॉब्लम्स आ गए, तो उनका कोई इफेक्ट इतना इमीडिएट नहीं होगा. हाँ, अगर मेंटेनेंस के दौरान डिफेक्ट्स आ गए तो वो पूरे के पूरे सिस्टम को हॉल्ट कर सकता है, हैंग कर सकता है, उसको डिसरप्ट कर सकता है. ठीक है. और डेवलपमेंट में मेथड्स अवेलेबल और मेंटेनेंस में सिस्टम नॉट यूजिंग करंट मेथड्स. डेवलपमेंट के अंदर बड़ी सारी टेक्निक्स हैं, अप्रोचेज हैं जो कि आप अडॉप्ट कर सकते हैं, लेकिन मेंटेनेंस के अंदर अब जिस तरह की मेंटेनेंस है आपको उसके मुताबिक अपनी तरफ से मेथड इस्तेमाल करने पड़ते हैं. फिर जिस स्टैंडर्ड्स में भी इन्फोर्स्ड और मेंटेनेंस में शिफ्टिंग स्टैंडर्ड्स इफ एनी. पहली बात तो ये है कि कोई स्टैंडर्ड्स हैं ही नहीं मेंटेनेंस में. डेवलपमेंट तो स्टैंडर्ड्स हैं ना, आप टेक्नोलॉजीज हैं, पैराडाइम्स हैं, फ्रेमवर्क्स हैं, डिज़ाइन फ्रेमवर्क्स हैं. ठीक है, पूरे के पूरी इस्टेब्लिश मेथडोलॉजीज हैं. लेकिन मेंटेनेंस में तो अभी वैसे इतनी कोई है ही नहीं. थोड़ी बहुत हैं जो कि अभी हम पढ़ेंगे प्रोसेसेस के अंदर, लेकिन वो भी कोई इतनी वेल इस्टेब्लिश नहीं है. और वो शिफ्टिंग स्टैंडर्ड्स हैं, वो चेंज होते रहते हैं. ठीक है, कोई डिफेक्ट हो, कोई स्टैंडर्ड मौजूद नहीं है. ठीक है जी, तो ये तो हो गया जनाब डेवलपमेंट और मेंटेनेंस के अंदर डिफरेंस. तो आज के हमारी लैब का टाइम यहाँ पे ख़त्म होता है, और सॉरी लेक्चर का टाइम ख़त्म होता है. और इस लेक्चर में हमने, मैं आपको रीकैप कर देता हूँ कि हमने क्या पढ़ा था, क्या पढ़ा है अब तक. हम बात कर रहे हैं सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस की, सॉफ्टवेयर चेंज की और सॉफ्टवेयर एवोल्यूशन की. सबसे पहले अगर हम देखें कि हर सॉफ्टवेयर जो है उसने इवॉल्व होना है. दुनिया में कोई भी चीज़ इवॉल्व हुए बगैर नहीं रह सकती. आप देख लें, आप अपने इर्द गिर्द देख लें कि सबसे पहले फ़ोन किस तरह का इस्तेमाल होता था. वो फ़ोन इवॉल्व होता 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 आज मोबाइल है. ठीक है, सिर्फ 5 साल पहले हर मोबाइल के ऊपर बटन होते थे, आज हर मोबाइल टच स्क्रीन है. ठीक है, खुदा जाने आगे क्या होगा. शायद टच भी ख़त्म हो जाए और सिर्फ बोलने से हो, आंख के इशारे से हो, तो ऐसे किस्म के भी मोबाइल आ सकते हैं. सिमिलरली आप टीवी को देखिए, किस तरह के टीवी होते थे, फिर टीवी चेंज होते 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 किस तरह के बन गए हैं. और अब तो वो दौर आ गया है कि मे भी कुछ अर्से बाद टीवी भी ख़त्म हो जाए, क्योंकि आपकी हर चीज़ मोबाइल पे आ गई है. तो आपका टीवी भी आप मोबाइल पे देख सकते हैं, इंटरनेट पे देख सकते हैं. ठीक है जी, तो ये क्या है, ये इवोल्यूशन है. आप ये तो मैंने 2-3 मिसालें दी, आप ये इवोल्यूशन किसी चीज़ पर भी इम्प्लीमेंट करें, वीडियो पर ही कर लें. ये जो हमारा वीडियो बन रहा है, पुराने वीडियोस देखे आपने, देखे होंगे ब्लैक एंड वाइट होते थे, उनमें आवाज़ भी नहीं होती थी. तो आज कितना एडवांस्ड वीडियो बन रहा है, कितना शार्प बन रहा है, बिल्कुल रियल लाइफ. और फ्यूचर के अंदर इससे भी बेहतर होगा. ठीक है जी, तो कहने का मतलब है कि एवरीथिंग इज इवॉल्विंग, एवरीथिंग इज चेंजिंग, एंड द फैक्टर इज एनवायरमेंट, द फैक्टर इज your system or the things which are around you in the environment, their change. जो आपकी environment के अंदर तब्दीली आएगी तो आपको evolve करना पड़ेगा, otherwise आप पीछे रह जाएंगे. So the software evolution is inevitable. और जब software evolution ने होना ही होना है, यानी चीज़ ने change होना ही होना है, तो इसका मतलब है उस software में changes आनी ही आनी है. और वो changes किस सूरत में हो सकती हैं, या तो आपका क्लाइंट रिक्वेस्ट करे कि इसके अंदर कोई नया फीचर डाल दें, या इन्वायरमेंट की वजह से आप उसमें नया फीचर डालना चाहते हैं. ठीक है, ये टेक्नोलॉजी चेंज करना चाहते हैं. फिर उसके अंदर आपने मैंने आपको बताया डिफरेंट किस्म की चेंजेस आप ला सकते हैं. या तो मेंटेनेंस कर सकते हैं जिसमें थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशंस हैं, कोई फंक्शनैलिटी ऐड करनी है, कोई एरर दूर करना है, या फिर पूरी आर्किटेक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन है जिसके अंदर पूरा का पूरा आर्किटेक्चर पुरानी टेक्नोलॉजी से नए पे लेकर आना है, या फिर री इंजीनियरिंग है कि ओवरऑल टेक्नोलॉजी जो यूज़ हुई हुई है सॉफ्टवेयर में उसको आपने री इंजीनियर करना है नई टेक्नोलॉजी में, नए प्लेटफॉर्म्स पे.
ठीक है, फिर हमने देखा कि मेंटेनेंस में कुछ लॉज हैं, चेंज के सॉरी लॉज हैं लेमन के, ठीक है, फिर हमने मेंटेनेंस की टाइप्स देखी, और ठीक है एंड पे हमने देखा कि डेवलपमेंट और मेंटेनेंस के अंदर क्या डिफरेंस होता है। तो ये तो था जनाब हमारा आज का लेक्चर जो कि यहाँ पे ख़त्म होता है। नए लेक्चर में हम नए टॉपिक के साथ दोबारा मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।